it. Wordsworth defines poetry as the spontaneous overflow of powerful emotions recollected in tranquility. Poetry is music, it is magic, it is everything you'd want it to be. It is born not in the mind but in the heart, which has an abundance of feelings, emotions, and sentiments. Let's create the formula for love today. Also, I would love it if you guys could snap after every sentence or every line that you like. Can you snap for me once? I just want to. Yeah. हेलो एवरीवन, दिस इज अभय प्रताप सिंह एंड मैं हिंदी में बोलने वाला हूँ. तो ठीक है. एक्चुअली मेरी पोइट्री का नाम है खुद से मोहब्बत. कैन आई स्टार्ट नाउ? तेरा आखिरी ख्याल क्या था? तेरा खुद से किए जाने वाला सवाल क्या था? बात मोहब्बत की ही तो थी. तो खुद से करना. इन बेगैर पत्थरों पे रगड़ने का आखिर मसला ख्याल क्या था? आखिर खुद से मोहब्बत करने में तकलीफ ही क्या है? इन बेगैरों की दीवारों पे सर फोड़ने का मसला ही क्या है? तुझे मोहब्बत ही तो करनी है ना. तुझे हार के, टूट के, हर बात और हर की जाने वाली फरियाद से छूट के मोहब्बत ही तो करनी है ना. तो आखिर खुद से करने का तुझे सवाल क्या है? खुद से आखिर मोहब्बत करके तो देख, कितना खूबसूरत है तू. अगर इस बात का एहसास करके तो देख. फरियाद भी करनी है तो खुद की कर. इन कमबख्त खुद के लम्हों को जी के तो देख. अगर खुद से एक दफ़े मोहब्बत करके तो देख. खुद को जानने की कोशिश तो कर, खुद पे एतबार तो कर. क्यों तू औरों को हाल बयां करता है? अपने अंदर के दरिया में झांक के तो देख. खुद की मोहब्बत का खुद को कुछ मुनाफा तो दे. इश्क करना ही है तो खुद से करके दे. किसी गैर के लिए टूटा है तो अब खुद को जोड़ के दे. अगर इश्क करना ही है तो खुद से करके दे. थैंक यू सो मच. अभय प्रताप सिंह ABHY. तो मेरा नाम रोशनी है और आज का टॉपिक है सेल्फ लव. तो सेल्फ लव की परिभाषा आप सभी के लिए अलग होगी, तो आज मैं अपनी परिभाषा आपके सामने रखने आई हूँ. मेरे लिए सेल्फ लव है खुद के लिए लड़ना, और उस लड़ाई का एक छोटा सा हिस्सा मैं प्रस्तुत करना चाहती हूँ. मेरी कविता का नाम है मैं और पितृसत्ता. मैं यहाँ एक औरत, एक लड़की या एक बच्ची हूँ. जो कड़ी तुम्हें सही लगे उसे जोड़कर देख लो कि मिलेगी गुमनामी में जी रही एक जान. माफ़ कीजिएगा, जान नहीं, एक वस्तु, एक ऐसी वस्तु जिसे पितृसत्ता ने इस्तेमाल करना सीख लिया है कि कब और कैसे उस पर अंकुश पाया जाए. तो ए पितृसत्ता, तुम जो लोगों को मेरे बारे में बताते हो ना, मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं, ये जो बड़े ही प्यार से समझाते हो ना, चलो ना कुछ बातें आज तुम्हारे बारे में भी कर ली जाए. तुम जो इज्जत के नाम पे मुझ पर पर्दा लगाते हो, कुछ लाजवाब कर जाने पर तू बेटी नहीं बेटा है मेरा कहकर गले से लगाते हो. लड़की हुई है सुनकर शर्म और घृणा से अपना सिर झुकाते हो. मेरे हर फैसले पर अपना हक जमाते हो. मुझे कैसा दिखना चाहिए कैसा नहीं ये तक बताते हो. और हाँ, खाने में अगर नमक ज़रा सा कम जो हो जाए तो मुझ पर हाथ तक उठाते हो. क्यों नहीं, उससे पहले ये बताओ कि कैसे इतना घमंड, इतना पाखंड, इतनी घृणा और इतनी स्पर्धा खुद के अंदर छिपाए हुए हो. और कब तक यूं अकड़ कर, सिर ऊंचा कर, मुझे रौंद कर और कुचल कर खुद को झूठी खुशियां देने की कोशिश करते रहोगे. कहाँ तक मेरा आत्मसम्मान गिराओगे? कहाँ तक सफ़र में अकेले चल पाओगे? अरे तुम्हें तो हर मोड़ पर मेरी ज़रूरत होती है. मुझे तो ये देख कर हैरत होती है कि तुम पल पल भूलते हो कि हर जान की संरचना करने वाली कोई और नहीं बल्कि एक औरत होती है. क्या इनका जवाब है तुम्हारे पास? जानती हूँ कि अगर होता भी ना तो शायद अपने उस अहंकार की बात मानकर तुम मुझे नहीं बताते. पर एक आखिरी सवाल, कौन हो तुम? क्योंकि तुम तो मुझे हर पुरुष हर नारी में दिखते हो. राम रहीम बनवारी में दिखते हो, मतलबी हर यारी में दिखते हो, सुशील और संस्कारी में दिखते हो, पुजारी सरकारी अधिकारी में दिखते हो. पर अब बस करो अपना ये पाखंड और अपना ढोंग, क्योंकि अब मैं चुप नहीं रहूँगी. मेरी हर आवाज़ तुम्हारे खिलाफ होगी और मेरा हर कदम मुझे तुम्हारे पास लाएगा, ताकि मैं तुमसे लड़ सकूं, झगड़ सकूं और छीन लूं अपना हक, जो न जाने कितने ही सदियों से मुझे मिला नहीं था.
Hi, my name is Ramya Tiwari. I'm slot number 3. I'm really sorry I have a bad throat, so please adjust with this. My poem is in English, and the title. Ramya? Ramya. And the title of my poem is Wonder Woman. So here it goes. I love the way her lips curl into a smile when she puts on that bold, sexy lipstick. Inattentive to the opinion of the society, breaking all the stereotypes of bold colors with her hair flick. I'm in love with the way as she sometimes dances sitting at the bed at night and then hugs herself in those moments of bliss, assuring herself that all is fine. I love her when she walks down the halls, turning around all heads, confident, unbelievably magical as she gently treads. I'm in love with her as she sometimes sings along to the tunes of her life, be it in the bathroom or anywhere she likes. I love her as she constantly tries to improve herself in all aspects, though fails at times, but her efforts have my respect. And I love her as she picks herself and puts herself together. In difficult times, she is her own savior. I love how she wipes her tears away and then winks at herself for the after cry look. Because mind you, as the memes say, none of the makeup can buy this look. I love her for she stands right and strong, but admits and accepts when she is weak or wrong. So finally, let me reveal this Wonder Woman of my life. Might call me narcissistic, but I believe it is high time. This woman is me, and I love myself for who and whatever I am, and this is my priceless wealth. Thank you. Hello, my name is Sonam, and it's my first time, therefore I'm a little bit nervous. So I'm going to start. मेरी पोम का टॉपिक है मुझे खुद से प्यार हो रहा है। आज कपड़े अपनी पसंद के पहने हैं, आज कपड़े अपनी पसंद के पहने हैं, लोगों को खुश करने का शौक अब दूर हो रहा है। आज बस मैंने खुद को खुद के लिए संवारा है, क्योंकि मुझे खुद से प्यार हो रहा है। आज खाने में अपनी पसंद का खाना खाकर, आज खाने में अपनी पसंद का खाना खाकर पतले होने वाले उन डाइट रूल्स को तोड़ा जा रहा है। बालों को बस खुद के लिए संवारा, आज तो पाया मुझे खुद से प्यार हो रहा है। प्रेम बांटोगे तो खुशी ही पाओगे, प्रेम बांटोगे तो खुशी ही पाओगे, माँ की उन बातों का एहसास हो रहा है। चेहरे पर इस खुशी को देखा तो पाया मुझे खुद से प्यार हो रहा है। आज जिंदगी के इस लम्हे में, आज जिंदगी के इस लम्हे में मौसम कुछ अलग सा हो रहा है। देखा निहार कर जो आईने में खुद को, देखा निहार के जो आईने में खुद को, तो पाया मुझे खुद से प्यार हो रहा है। आज बारिश में छाता साथ नहीं लिया, आज बारिश में छाता साथ नहीं लिया, खुद को भिगाने का जो दिल कर रहा है। हर बूंद एक एहसास दिला रही है, हर बूंद ये एहसास दिला रही है कि मुझे खुद से प्यार हो रहा है। आज न गुस्सा किया किसी पर, आज न गुस्सा किया किसी पर, न किसी पर चिल्लाने का दिल कर रहा है। सब हैरान हैं और मैं खुश, सब हैरान हैं और मैं खुश, क्योंकि मुझे खुद से प्यार हो रहा है। थैंक यू सो मच। हेलो एवरीवन, आई एम अरीना आरिफ और आज मेरी शायरी जिसका नाम है तू खुद का बन। क्यों बनता है तू दूसरों का, पहले खुद का तो बन। क्यों बनता है तू दूसरों का, पहले खुद का तो बन। कौन कहता है तू है अकेला, कौन कहता है तू है अकेला, पहले खुद पर यकीन तो तू कर। ज़िंदगी का सफ़र भी बहुत आसान होगा, ज़िंदगी का सफ़र भी बहुत आसान होगा, एक बार खुद से बात तो तू कर। दूसरों की ऐबों की बात क्यों करता है, दूसरों के ऐबों की बात क्यों करता है, पहले अपने अमाल तो अच्छे हो। क्यों ज़रूरत है तुझे दूसरों की, क्यों ज़रूरत है तुझे दूसरों की, अपनी मदद तू खुद कर। ये दुनिया भी खूबसूरत लगेगी, ये दुनिया भी खूबसूरत लगेगी, पहले अपने अखलाक तो खूबसूरत कर। हर मुश्किल के बाद आसानी है, हर मुश्किल के बाद आसानी है, एक बार सब्र जमील तो कर।
सब्र जमील का मतलब होता है सब पेशेंस विद ब्यूटी। कभी तन्हाई में बैठकर खुद को तलाश कर, कभी तन्हाई में बैठकर खुद को तलाश कर, रूह को आज़ाद कर दिल को सुकून दे, रूह को आज़ाद कर दिल को सुकून दे, कलंदरी उड़ान भर क्या हुआ अगर पर में। मोहब्बत, मोहब्बत का दूसरा नाम है वफ़ा, मोहब्बत का दूसरा नाम है वफ़ा, तो खुद से अहद वफ़ा दो। कभी कभी हम अपने आप को तलाश करते हैं, तो जब हम अपने आप को ढूंढने की कोशिश करते हैं तो अपने आप से कुछ बातें करते हैं। तो आखिरी शेर मेरा अपने आप से है, हम सवर भी जाएंगे तो फिक्र न कर, हम मिल भी जाएंगे तो गम न कर, हम सवर भी जाएंगे तो फिक्र न कर, हम मिल भी जाएंगे तो गम न कर, तू किस कोने में छुप के बैठा है, कम से कम मुझे इत्तला दो। शुक्रिया। मैंने देखा कि सेल्फ लव क्या है मेरे लिए, और देखा कि खुद से प्यार कभी किया ही नहीं। तो पोएम तो मेरी हमेशा की तरह आज भी बेनामी है, कोई नाम दे नहीं पाया मैं उसको। तो कुछ शेरों से शुरू करने वाला हूँ, और जहाँ तक पहुँचना है वहाँ तक पहुँचूँगा, कोशिश करूँगा, आई ट्राई। तो एक मतलब है कि मैं खुद से मोहब्बत से क्या वाबस्ता होता, मैं खुद से मोहब्बत से क्या वाबस्ता होता, मैंने जितनी मोहब्बत की बस तुझसे ही की। मैं अजीब कश्मकश में फंसा रहा हूँ मेरी जाना, मैं अजीब कश्मकश में फंसा रहा हूँ मेरी जाना, तू जब नहीं भी थी तो सांसें ली तो बस तुझ में ली। काफ़ी अजीब है मुझसे तेरा मुझसे दूर हो जाना, काफ़ी ज़्यादा अजीब है तेरा मुझसे दूर हो जाना, खुदा को भूल कर नमाजें भी अता की तो तुझ में की। मैं टूटा तो हूँ इश्क में बहुत ज़्यादा, मैं टूटा तो हूँ इश्क में बहुत ज़्यादा, फिर भी ना हो सकी नफ़रत जब भी की बस चाहत की। अब इस दुनिया में रखा ही क्या है ऐ यारो, अब इस दुनिया में रखा ही क्या है ऐ यारो, बस कुछ रातें रोने की बिखरने की। और एक गज़ल, एक मेरी नज़म ये है कि मैं खुद की नकल बनाकर जीता रहा हूँ दुनिया में, मैं खुद की नकल बनाकर जीता रहा हूँ दुनिया में, असलियत पे बहुत पर्दे डाले हैं मैंने, हार कर मुस्कुरा कर ज़िंदगी के बोझ संभाले हैं मैंने। मैं इस बात की गहराई से परेशान हूँ, मैं इस बात की गहराई से बहुत परेशान हूँ कि खुद पर कितने जुल्म किए, कितने फतवे डाले हैं मैंने। मैं बना कभी बिगड़ा, रोया कभी हंसा, साबित खुद को करने के लिए सब दर्द छुपाए हैं मैंने। मैं अजीब सी ख्वाहिश लेकर चलता रहा हूँ, अजीब सी ख्वाहिश लेकर चलता रहा हूँ कि हर रिश्ता छोड़ बस पैसे संभाले हैं मैंने। मैं कमज़ोर दिखा नहीं हूँ कभी किसी को, मैं कमज़ोर दिखा नहीं हूँ कभी किसी को, पर खुद से किए सब वादे तोड़ डाले हैं मैंने। मैं खुद से कभी वाकिफ़ उस ढंग से हुआ ही नहीं, मैं खुद से कभी वाकिफ़ उस ढंग से हुआ ही नहीं, मैंने अपने दामन को तो कभी सिया ही नहीं। मैं मोहब्बत क्या करता खुद से, हर वक्त तो खुद में नुक्स निकाले हैं मैंने। थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच। Hello everyone, my name is Lakshmi Chandana. I am doing it in English and my poem's name is The Kite Tale. I am kite. I too have a story to tell. The Kite Tale. I fly like a wind with my tunes and embracing my flows. I fly with the wind, conquering the beauty of the hills and to touch the blue yonder. I hope you know me, but I too have a tale, the tale of my love. As being the carrier of unusual shape, I just became an abnormal entity. That was my biggest flaw. I'm made from white papers. White is for peace, but the world called me colorless rather than colorful. Yes, I do have a tale, carried by him. The world called me dependent. Soothing breezes were my hope. I waited for them. The world told me to rest in peace in my comfort zone. This was my untold tale. Everything went dull, lifeless, and unloving. I realized the teases made by the world to me. The way others find me is not as my wish. All they said to me was disrespectful. But I thought for a while and got a conclusion to my tale, and that was awesome. I started spreading colors on me. I made me stay like a beauty being with all the love and life. Shapelessness made me an entity, the different being and the unique one. I thought to celebrate it. Even without my knowledge, the self-love of my shapelessness got loved by others because I am the inspiration for planes.
I thought again and realized another big deal. Why should I stuck in a thread? Why should I stay in his hand? There is no point in it because my love with my flaws, my love with my life, and my love with me is not compromisable. So I thought to unhold my tail. I started loving and living the moment. There's my final question. The wind was so strong, uncomfortable. Should I follow soothing breeze or something else? I love my mind and she told me the answer. My life is not supposed to be in comfort zone. Since I am the lover of my life, I need to fly. I unrolled the tail, made me free, and there was perfect liberation. And I started flying with the harsh winds, and I conquered all of it. I conquered my love, my life, and my happiness. Yes, I do love me. Thank you. Hi everyone, I am Soumya Nair. So the piece that I'm going to present today goes by Hopeless Romantic. The body misses the pillow talk, the touch, the rush, the fingers gliding through the skin. It misses you, it misses the compliments, the smiles passed through a mirror. The romantic late night shenanigans you shared with you alone surely sounded silly. But love is silly, isn't it? Silly how you fell for countless men but never for yourself. Silly how you don't know how to caress this bale of flesh anymore without those men. Those men rolling their tongue to keep your petals fresh. You were so hopelessly in love with you alone that us meant you and only you. Now that romance feels dull. You feel so distant from yourself. The smiles have been fading, the compliments are no longer there. I wonder who would it be now? Who would it be, the one parting you from you? But oh darling, who would you love if not yourself? Thank you so much. जज्बातों को अल्फाजों से बयां करने तक के सफर में हर शायर का छुपा एक राज है। ऐसे ही कुछ जज्बातों को अल्फाजों से बयां करने इस महफिल में आया युवराज है। तो अभी कुछ टाइम पहले आर्टिकल 377 हटा तो काफ़ी लोगों ने अपनी आइडेंटिटी रिवील करी थी। तो बहुत सारे लोगों को सोसाइटी ने काफ़ी अपोज करा, तो उनका बहुत रहना मुश्किल हो गया था। तो उनके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था सेल्फ लव उस टाइम पे। तो बहुत सारे लोगों ने अपनी बताया और फिर सेल्फ लव किया तो वो सोसाइटी में सर्वाइव कर पाए। तो मैंने उन्हीं की कुछ फीलिंग्स लिखने की कोशिश करी है अपने वर्ड से। तो मेरा जो टाइटल है उसका वो है मैं और मेरा लखाव। लखाव का मतलब होता है टाइटल। तो मैं और मेरा लखाव, तो वो कुछ इस तरह है। समाज पर कलंक एक लखाव जो समाज ने दिया है मुझे, गुनाह लड़का होकर लड़के को चाहना बताई गई मुझे। भरी महफिल में इस लखाव से बेइज्जत हुआ मैं, खुद से मोहब्बत तो दूर, दूसरों से खुद से मोहब्बत तो दूर, नजरें मिलाने तक के काबिल ना रहा मैं। परायों की बेकदरी से ज्यादा तकलीफ खुद के अपनों के बदल जाने से हुई मुझे। खुद से सिखाया खुद को मोहब्बत दूसरों से नहीं, खुद से पहले करनी है तुझे। टूटा खुद और आंसुओं में बिखर गया मैं, सहारा तो दूर किसी से बात तक करने को तरस गया मैं। जो ताने एक वक्त पे आंसू बहाने का बहाना बनते थे, अब वही खुद को निखारने का हौसला बनते हैं। एक हुनर खुद को चाहना शायद बताया नहीं है किसी ने, बेमिसाल है साथ खुद का निभाना, ये राह दिखाई नहीं है किसी ने। ऐसा नहीं जो लखाम मिला था वो माथे से हट गया है मेरे। अक्सर लोग कहा करते हैं अशुभ हो जाएगा हाथ लगने से भी तेरे। जिस्म को नापाक कह के मुझे अक्सर दूर सबसे कर दिया करते हैं, वजह खुद से मोहब्बत करने की मुझे एक और दे दिया करते हैं। यूं तो कानूनन यह कोई अब गुनाह नहीं, पर समाज में आज भी यह कोई गुनाह से कम नहीं। टूटी राहों पर जहां अक्सर किसी अपने का हाथ थाम आगे बढ़ना मैं चाहता था, मुट्ठी भर हौसला और खुद की चाहत लिए
अब बेफिक्र सा चलता हूँ मैं। कैद हो चले थे सपने जो मेरे समाज के खौफ से, सोचता हूँ एक आजाद पंछी बन खुद को आसमां की सैर करा दूं। जो कोई साथ नहीं मेरे, क्या डरूं अब इस बात से, अपनी परछाई को हमसफर अपना बना, आ इस जिंदगी को जन्नत बना लूं। वो लाखों की भीड़ से लड़ने को सहारा खुद ही बनना पड़ता है। मोहब्बत एक बार खुद से करके तो देखो, अच्छा लगता है। शुक्रिया। मुझसा कौन है यहाँ, मुझसा कौन है यहाँ, तुझसा कौन है यहाँ। अरे दौड़ लगी है यहाँ सब में किसी और सा ही बनने की, जरा ये तो बताओ खुद सा कौन है यहाँ। नमस्कार, आदाब। ये कलम ही मेरी शान है और खुदा का दिया वरदान है। संचित मेरा और खुद से मोहब्बत मेरी कविता का नाम है। अपनी कविता शुरू करने से पहले मेरी एक गुजारिश को जरा कबूलना कि गुस्सा, नफरत, ईर्ष्या जो भी हो मन में आज, कृपया हटा देना उसे। मेरी कविता अगर अच्छी लगे तो प्लीज अपनी तालियों से बता देना मुझे। खुद से मोहब्बत करना नहीं है कोई काम आसान, अरे दिल की सुननी पड़ती है यारों, लगाकर दोनों कान। अपने फैसले लेने के लिए कभी मत संकोचना, ये चार लोग क्या बोलेंगे ये कभी मत सोचना। तुम जैसे भी हो सबसे अलग हो, खुद को कभी किसी से मत तोलना। बस बढ़ाते चलो अपने कदम, क्योंकि लोगों का तो काम है बोलना। 2 पल की तो जिंदगी है, बिताओ ना इसे सुकून से। अगर जानना चाहते हो मोहब्बत के बारे में तो सीख लो गुलाब के फूल से। क्योंकि इश्क में कोई कभी दिल तोड़ जाता है तो कोई दोस्ती में कभी भरोसा तोड़ जाता है। लेकिन एक गुलाब का फूल ही है जो खुद टूट के भी 2 दिलों को जोड़ जाता है और प्यार को एक नया मोड़ दे जाता है। अरे कौन कहता है खुद से मोहब्बत करना एक तन्हाई है, कौन कहता है खुद से मोहब्बत करना एक तन्हाई है। जा और आईने में जाकर देख, तेरे साथ खड़ी तेरी अपनी परछाई है। मजबूरी में पहन लिया और फिर दिया उतार, हेलमेट सा हो गया था साहब यहाँ लोगों का किरदार। बस इसलिए जरूरत थी खुद से करने को प्यार। कल किसी ने पूछा मुझसे कि हंसता तो रोज हूँ, पर खुश हुए जमाना हो गया। मैंने कहा वो इसलिए क्योंकि तुझसे ज्यादा जरूरी अब तेरे लिए कमाना हो गया। मेरी एक बात हमेशा याद रखना कि जो खोया उसका गम नहीं, जो पाया वो किसी से कम नहीं। जो खोया उसका गम नहीं, जो पाया वो किसी से कम नहीं। जो नहीं है वो तो एक ख्वाब है, पर जो है वो लाजवाब है। तो आओ करें इस बार खुद से मोहब्बत का इजहार, सिर्फ 14 फरवरी को ही नहीं हर दिन करें खुद से प्यार। लेकिन फिर भी वैलेंटाइंस का वीक है तो कोई ना कोई तो मानेगा नहीं मेरी बात। इसलिए मेरी एक सलाह मानना कि जब कोई आपकी जिंदगी में बहुत खास बन जाए, इतना खास कि उसके बारे में सोचना भी आपके लिए एक एहसास बन जाए, तो मेरी बात मानो, छीन लेना या मांग लेना खुदा से उसे, इससे पहले कि उसकी माँ किसी और की सास बन जाए। धन्यवाद। संचित राजपाल। Hi, my name is Rashi and the title of my poem is To Write Without a Muse. To Write Without a Muse. 1. The poems won't come to you like Wordsworth said, of spontaneous overflow of powerful feelings. In reality, you will end up crumbling sheets, wasting ink in your heart. 2. You will have to wait for words to come to you like rains during winters. You will have to wait for lonely nights and write a poem on loneliness instead. 3. Your poems will lack metaphors. Love has always been a metaphor and you don't have any. 4. How oddly satisfying it is to not be in love. How comforting it is to know that no one has the power over your words because you write without a muse. 5th, so you make yourself your muse.
You no longer write about how his punctuations dance in the air or how his words want you to make home in them. Instead, you write about your own imperfect metaphors in a room of your own. 6. In one of my favorite books, A Man Called Oaf, Sonja asks Oaf to love her twice as much as he can. I think at this moment I would like to love myself twice as much as I can and create a home for myself, where each window still reeks of empathy for the time I did not pay attention to the cracks all over my body that I saw like scars. 7. You have always known to make homes out of skin and bones, each time holding each layer so gently that you forget that there exists a place in your body that you've forgotten to love. 8. I always lose words around you, and my gaze falls on to the eyelash on your cheek, the subtle color of your skin, and for a moment I don't look at the sky. At this moment, I would like the words to fall into my lap instead. 9. I write without a muse because my muse is separated by geography and I'm not sure if there's a map which includes his location. 10. I repeat Shahid Sahib's mad heart, be brave in times of despair and solitude and give Faiz's Mujhse Pehli Si Mohabbat to myself. Thank you. Hello everyone, I'm Smriti Sahani. I think I'm the eldest one among all you. So my self-love definition is, what to say, actually I'm a homemaker, 24/7 busy. अभी पीछे मैंने सुना कि आंटी भी आई है या तो भटकते भटकते मिल जाती है मंजिल, गुमराह तो वो हैं जो डर के घर से नहीं निकलते. So I'm here. So my poem name is The Magical Sound of a Magician. That sound did all for me. When I was in tears, it made me laugh. When I was just about to quit, it gave me a push and fixed it all for me. That happy sound did all for me. Oh, that cheerful sound did all for me. I remained silent and feeling low. It made me sing a beautiful song of life. It made me sing a cheerful song of life. That melodious sound did all to me. It made me feel loved in spite of all the hatred around. It held my hand tightly and gave me strength. The friendly sound did all for me. When lights turn dim, then doors remain shut. When light turns dim and doors remain shut, it gave me the warning window. It showed me the new path to move on. That bright sound did all for me. Never allowed me to fall. It made me stand straight in all storm. That bold sound did all for me. Oh, I am the new one now, like never before. Surprised with me, how it can be. I am so friendly, so loving, so happy, so confident. Beautiful, beautiful me. It played all the tricks with me. It made all that happen to me, as if the temple bells ringing somewhere, the holy sound did all to me. I'm in love with you, with you, with you. Love the sound of you. Want to hear it from dawn till dusk, every minute, every second, and for hours and hours. Just want to get dispersed in it. Whose origin is still a mystery. Oh, okay, I found you. My magician lies within me. The sound of my soul. Oh, that powerful sound belongs to me. The happy sound lies within me. The melodious sound singing inside me. It's dancing inside me. That sound did all to me. That magical sound did all for me. It played all tricks for me, and I'm the new one now. Thank you. Isn't it possible? Can there be a night full of light? Can there be days without fears, or can there be tears without fears? Let's try to wear a smile which is not fake. No more. Just a moment where you smile for your own sake, neither for the Facebook likes and nor for the Instagram tag. This one for you, for your own happiness back. Isn't it surprising that you are compromising and want to know the uprising? That cake is not you.
Absolutely no concept of wrongness. No, doesn't hang any question mark on your strongness. They won't make such effort to recognize you, a new dessert. But, well, either it neglects you, no. Does it affects you, no. Because you are not a product to be approved by others. Are you this weak that you get moved by others? Oh, it's enough of me listening to so-called being you. But what I do? Have I really become so-called mine, me? No. It's still their judgments which holds the key. What does this imply? Are they stronger? Am I weaker? Are they a glass jar or I a plastic beaker? Are they sunflower and I am a rose? Are they party people or I avoid all the noise? You say you can express. My diary says it all. It's my choice not to tell you. I know whenever I fall, and that's enough. Now, whatever we see, let's accept it, no, both you and me, that yes, you are you, I am I. Just accept the flaws. Why to hang any why? I'm an emotion, temptation, feeling, variation, some unfulfilled desires, some complete celebrations, some insight of clear thoughts, but some blurred illustrations. A full-on drama, yes, with wrong narrations. Torn-up clothes are in trend, and you do alterations. Lot of things go wrong. Don't need to always correct it. Sorry, time is up. Okay. Thank you so much. नमस्कार, मेरा नाम सुब्रत शुक्ला है। एक रात अंधेरे कमरे में, अंधेरे से भरी मगर लोगों से खाली गुजरी, तो आया एक डर किसी के भी ना होने का। मगर अगले ही पल आया एक ख्याल खुद के होने का, खुद को जानने का, खुद से बात करने का, खुद से रूबरू होने का। तो बस ख्यालों को लफ्ज़ातों में बदलता गया, सवाल करता गया, जवाब देता गया, खुद को थोड़ा और समझता गया, समझाता गया, और बस उस रोज़ खुद से गुफ्तगू को पेश करती है ये कविता, अकेले हैं, अकेले रहने दो। बंद कमरे में अकेले रात गुजरी तो जाना, लोग हैं तो मयस्सर है जीने का बहाना। अकेले ये रातें, ये ख्यालों का आना, ये खुद में ही जीना, ये खुद को समझाना, अंधेरे से डरना, उजाला ना चाहना, उजाले में ना कोई है ये याद आना। डराता था मुझको ख्याल ये, लेकिन मिला जब हकीकत ने, इससे तो जाना। ये ख्यालों का आना गलत तो नहीं है, ये खुद को समझाना गलत तो नहीं है, अंधेरे से डरना गलत तो नहीं है, उजाला ना चाहना गलत तो नहीं है, जो खुद को यूं जाने गलत तो नहीं है, जो खुद को पहचाने गलत तो नहीं है, अंधेरे को छाना गलत तो नहीं है, बस गुम हो जाना। न चाहिए ये लोग, न चाहिए ये मंजिल, अंधेरों में गुम हूँ पर खुद में हूँ काबिल। मानता हूँ कई लोगों में वफा है अभी बाकी, मगर ए नादा खुद से वफा करके तो देखो जरा अंधेरों में खोके, देखो जरा खुद के लिए रोके, देखो जरा ख्यालों में खोके, खुद के ख्यालों में खुद से दूर होके, देखो जरा कहाँ लाए हो खुद को, देखो वो मंजिल और देखो वो खुद से क्यों रूठे हो लोगों के खातिर, क्यों लोगों में खोए हो, वजह क्या है आखिर। खुद से कभी पूछो सवाल ये अकेले में, शांत कमरे में, चीखते अंधेरे में। उजाला न मांगो वो सवेरा ही लाएगा, तू रात का मुसाफिर है ये अंधेरा ही समझाएगा। क्यों जानना है खुद को, शायद कभी समझ ना पाएगा, ये अकेलापन ये ख्याल शायद फिर कभी ना आएगा, मगर समझ आया तो बस यही ख्याल आता जाएगा, और तुम्हारा मन हर रात बस यही चाहेगा कि जनाब अकेले हैं, अकेले ही रहने दो। धन्यवाद। Okay, so I'm going to recite in English. The title of my poem is Acceptance of Me, Expansion Till We. I asked my robot, what is self-love? It answered,
Wikipedia defines self-love as regard for one's own happiness, considered either as necessity or narcissism. I switched it off. Walking over to my mom, I asked again, what is self-love? And she said, dear, self-love is about gazing at yourself in the mirror in wonder instead of worrying over dimples, pimples, freckles and wrinkles. Self-love is not only loving your body and complexion without conforming to the world's whitewashed and hourglass-shaped expectations, but also stepping out with no makeup on, your hair undone, blinding, questioning eyes with the dawn of realization that the autumn leaves don't need rules to blush, the sun doesn't need glitter to shine, and the moon would have done better if it had washed away its makeup of borrowed sunlight with the face wash of self-love and esteem, because then no poet would dare compare her to a puppet-like porcelain princess, but to a Wonder Woman who strongly sports her scars. Self-love is about picking yourself up after every fall, inching forward even when your back is to the wall, splattering the ink of success on every goal, but never quitting or slitting your wrist because you never hurt or give up on someone you love. You need to have self-love to be a better version of yourself for your sake. Dear, how will you fly to save someone if you don't trust your wings? I walked over to my dad and asked, do you remember the time you stayed up till 4 a.m. to help me make a kite for SUPW? And another time you took a day off to help me complete my project. You said that you did this because you loved yourself. How is this self-love? He answered, because myself is big enough to encompass you. So when I say I have enough self-love, I'm saying I love you too. For me, stretching the limits of yourself is so much that it makes space for the self of the Dalit who manually cleans the sewage, the Muslim who prays in then a mosque, now a wreckage, the Hindu who finds shelter under a dome, the tribal who is evicted from his home, the Aryan nurse who saved a Jewish child, and a white woman who dared to take a black one as her bride. You know, self is a very accommodating word. It fits snugly to both the words my and our, which shows that the word myself is not too distant or distinct from the words ourself. Fashion your self-love in such a way that it includes love for everyone in the planet and beyond. I took in his words slowly and turned to look outside and focused with my telescope. If only the leaders had asked their parents what self-love was before they pressed the button, the void between Venus and Mars would still flaunt a beautiful blue planet called home. Thank you. Dimitri, D-I-M-I-T-R-I. हेलो एवरीवन, मेरा नाम तोशी सुखवाल है और मैं अब मेरी कविता जिसका शीर्षक है साथ तुम्हारे तुम रहोगे आप सभी के समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ। वो कहते हैं कि हम अधूरे हैं, कभी खाल कभी कद, कभी नूर तो कभी खुदा की रहमत। कमियां तो वो ढूंढ लाए बेहद, मगर समझ ना आया कुछ उनके अधूरेपन का मतलब। शायद वो हमें नापसंद करते हैं, या बेशुमार फुर्सत के वो मालिक हुआ करते हैं, या शायद वो हम में उसे देखकर मायूस हैं जिसकी कमी वो खुद में पाकर अफसोस बड़ा करते हैं। ताज्जुब होता है उन अजनबियों की दिलेरी पर, कैसे बिन डरे ये दखलंदाजी करते हैं। हम तो जनाब रिश्तेदारों से भी दूरी अच्छी बनाए रखते हैं। कौन हो तुम जो हमारा भला हमें सिखाते हो, बिन मांगी अपनी राय आकर हमें बताते हो, हमें जानने का दावा करते हो जब तुम्हें खुद का वजूद तक मालूम नहीं है। खैर छोड़िए इन बातों को, शिकवा करना भी जाया है। अजनबी हो आप और अजनबियों से आज तक कुछ खास नहीं पाया है। बस एक ये आईना है
जिसमें राज नजर आते हैं, जिन्हें छुपाना नहीं अपनाना सीख लिया है हमने। सबसे ज्यादा कुर्बत खुद से है जरूरी, खुद से इश्क जताना अब सीख लिया है हमने। क्यों बदलना है खुद को, बदस्तूर जीने में हर्ज ही क्या है। जालिम कहे या खुदगर्ज जमाना, नजरअंदाज करने में आखिर हर्ज ही क्या है। मुश्किलों से मुलाकातें होती रहेंगी, मुश्किलों से मुलाकातें होती रहेंगी, गम की शामें ढलती रहेंगी, रातें फिर बेचैन कटेगी, मगर साथ तुम्हारे तुम रहोगे, मगर साथ तुम्हारे तुम रहोगे। Hello everyone, I'm Arunita and the topic is self-love. That's the topic of the poem. Love, a feeling everything over and above. I kept trying, I kept crying to win my lover's heart, to take myself apart from anything he didn't like, for doing what he felt to be right. Unless I realized I was becoming a slave who just survived on the choices he made. In a world where love was fake, as it taught me to take what meant to the other, what made him bother. Never even questioning where was I, making me feel guilty when I thought of me and mine. When I decided, when I had it enough, I decided to be tough. Tough to fight the world so mean. Happy to have the world that had me. It was tough to leave him, to find light in the life so dim. Who would be there with me now, directing me to where and how? With time, I realized there is no one who could love me the way I do. There is no one who could be so okay with the ways I choose. The self I hold lets the dimensions be unfold. Only if I respect it. Only if I respect it the way I did it to others. To others around. For it made me found the life that has so much in it. The life that has so much in it, I resume exploring its every bit. Even if I strive for the world of two. Now, even if I strive for the world of two, remember it includes both me and you. Yes, you heard it right. Both me and you. Thank you. So, hello everyone, I am Devanshi Gupta and today I am going to be reciting a poem that's about traversing through loneliness and finding love for yourself. So, here it goes. You seek love in every pair of eyes to warm up the lonely elbows you cross across your chest. You fall for the dashing hair and the polite smile that lingered in the sunlight for a second too long, and the douchebag who touched you with an accidental totter of his feet. You searched the mirror for answers of your unlovability. You scratched the surface of your self-hatred with potions of makeup and food rationing. You douse your skin in powder to make your heart shine like a beacon on a lonely lighthouse. But, my dear, the right one will respond to your heartbeats, not merely to the rhythm of your appearance. Remember, amid the complexity of chance and human personality, the right love still awaits you, somewhere out there in the twinkle of life. Meanwhile, are you ready to kiss your wounds and patch them from the root up on your own? Are you ready to rock yourself to sleep when the nights are cold and unrelenting? Are you ready to wholeheartedly understand and accept yourself in your wild peculiarity? Are you ready to be the love you need? Thank you. नमस्कार, मेरा नाम तरुण है और खुद से प्यार करने का यह भी मतलब होता है कि आप जैसे हैं आप खुद को अपनाएं। तो आज मेरी कविता का शीर्षक है कि हाँ हिंजड़ा हूँ। तो सीधे सीधे अपनी कविता शुरू करता हूँ। हाँ हिंजड़ा हूँ, सही सुना, हाँ हिंजड़ा हूँ। पैदा हुआ तो ना पता था, हाँ माँ बाप भी नहीं जानते थे, लेकिन बचपन अच्छा था, साथ में सपना था, मुकम्मल हर प्यार माँ बाप का लाल था। नहीं, लाल थी। भारत देश में पैदा हुए ये सौभाग्य है। कई सोच यहाँ लोग फिर भी आबाद हैं। दोस्त बने, प्यार हुआ तो इजहार किया,
दोस्त बने, प्यार हुआ तो इजहार किया, फिर शुरू लोगों ने तिरस्कार किया, अरे ये तो हिजड़ा है, तीसरा है, श्राप है। हाँ सही सुना, हिजड़ा हूं। शायद मतलब भी ना पता था। चेहरे पे मासूमियत, दिल में प्यार और खून एक ही लाल था। बहुत मारा पापा ने, बहुत मारा पापा ने कह के कि तू पाप है, तू मेरा बेटा नहीं बस श्राप है। माँ को देखा वो रो रही थी, माँ को देखा वो रो रही थी, शायद कुछ कह रही थी। आंसुओं के धुंधलेपन से मैं भी रो रही थी, लड़कपन वो प्यार में अभी बह रही थी। बोलूं क्या कुछ से कह रही थी, प्यार किया ये गलत है या हिजड़ा हूं ये। नजरें मिलाने की कोशिश की तो मार पड़ी, नजरें मिलाने की कोशिश की तो मार पड़ी। हर बात पे बार बार लात पड़ी। दर्द वो क्या होता है, दर्द वो क्या होता है। लोग कहते हैं हिजड़ा कहाँ रोता है। कुछ लोग आए और ले जाने लगे मुझे, पापा ने नहीं रोका बल्कि पैसे देकर बाहर भगाने लगे। खुश थे जो लेके गए। उस रात मुझे खिलाया गया, लोग मजे में झूम रहे थे, हर वक्त मुझे चूम रहे थे। शायद ऐसे माँ भी चूमा करती थी। उस रोज मुझे नए कपड़े पहनाए और नाच कर नए सपने दिखाए। कल था आज थी हूं मैं, कल था आज थी हूं मैं, इस देश की तकदीर हूं मैं। मांगते लोग दुआएं हमसे, हाँ हिजड़ा हूं मैं। गाना बजाता नाच गाता सौंदर्य चाहता, गाना बजाता नाच गाता सौंदर्य चाहता। दुआएं देके पेट चलाता, गाली सह के घर को आता और घर आके माँ की तस्वीर देख अकेले सो जाता। पर हाँ, इस देश की जनसंख्या में मैं भी आता। सम्मान नहीं, अरमान नहीं, मेरा क्या ईमान नहीं। भागते लोग हमें देखकर, क्या मैं इंसान नहीं। हाँ आज मैं कहता हूँ, ना मैं गलती ना कोई तीसरा, ना ही कोई शराब हूँ। हाँ इस देश की धरती में आपकी तरह इंसान हूँ, आपकी तरह इंसान हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। Hi everyone, I am Vidisha. So Valentine's week is here, but I don't think you need a special someone to celebrate it with because you are your special someone. And in my poem, I have dedicated each day of this Valentine's week to myself. So here it goes. February 7th. I finally cut off the thorns that made me bleed over and over again and gift myself the rose of happiness. The rose of happiness, the sweet smell of freedom, the deep red of love for myself. February 8th. I go down on my knees. No wait. I stand up. I stand up to myself, for myself, by myself, and propose to love myself with every drop of blood that runs through these veins. February 9th. I take the first bite of my first ever dark chocolate and embrace the beauty of first and the importance of bitterness in my chocolate and in my life. February 10th. I revisit my childhood to bring back that pink fluffy teddy bear, and along with it, the dust that covers it of the dreams and aspirations of my past innocent self that I slept on over these years. February 11th. I make a promise. I make a promise to always believe in myself, to put myself first. I make a promise to always believe in myself, to put myself first, and to never ever forget my worth again. February 12th. I decide to hug. I decide to hug the stretch marks on my back, the blemishes on my skin, the fat on my tummy. I decide to embrace each and every imperfection of my imperfect body that makes me, me. February 13th. I kiss my past goodbye. I kiss my past goodbye. It has molded me into who I am today, but I won't allow it to stay. I won't allow it to linger. I won't allow it to stain my present, for it belongs to only me. February 14th. I treat myself. I treat myself with love, with compassion, with care, with honor, with dignity, with waffles and ice creams and each and everything that I deserve. And not just today, but on all those sleepless nights and all those dark mornings and all those Monday blues and all those lonesome weekends, I will love
every inch of myself. Thank you. हाय गाइस, माय नेम इज़ नितिन कौशिक एंड मैं हिंदी में पोइट्री रिसाइट करूँगा। इस नज़्म के दौरान तुम लोग बने रहो मेरे साथ, जियो, इसकी गारंटी ले सकता हूँ। ये टाइटल वाइटल मेरी समझ के बाहर है, ठीक है? तो वो तुम लोग देख लेना। तो मैं शुरू कर रहा हूँ, अपनी वाह मुकर्रर रखना। दूर रहता हूँ अकेला रिश्तों और जज्बातों के सागर के पार, अब खुद में पूर्ण विराम हूँ मैं, अब तुम्हारा इंतज़ार नहीं मेरे बिस्तर में बिखरा हुआ संग मेरे। अब मैं, मेरी गज़लें, नज़्म और अल्फाजों में बामुराद हूँ मैं। ये भी झूठ ना है कि इनमें भी तुम ही झलकती हो, ये भी झूठ ना है कि इनमें भी तुम ही झलकती हो, पर तुम्हारे होने ना होने से अब फ़र्क नहीं, इस कदर खुद के प्यार में और हर रिश्ते से अनजान हूँ मैं। अब हर तख्त मेरा है, अब हर तख्त मेरा है, हर तख्त की मैं ही प्यास हूँ, इतना हूँ मुकम्मल खुद में कि पूरे शहर में मशहूर खास हूँ। अब हर तख्त मेरा है, हर तख्त की मैं ही प्यास हूँ, इतना हूँ मुकम्मल खुद में कि पूरे शहर में मशहूर खास हूँ। ज़ख्मों पर ओढ़े हुए हूँ चादर अपनी कामयाबी की, ज़ख्मों पर अपने मैं ओढ़े हुए हूँ चादर अपनी कामयाबी की। अब मैं मोहताज नहीं तुम्हारी मोहब्बत का, अब मैं ही हूँ प्यादा, मैं ही हूँ राजा, शतरंज की हर एक चाल हूँ। कोई भी निकाल लो तुम पत्ता ढूंढकर, कोई भी निकाल लो तुम पत्ता ढूंढकर, मैं हर बार बड़ा सबसे हुक्म के समाहान। तो एक शेर से ख़त्म करूँगा कि महफिल बदल जाने से मिजाज नहीं बदला करते, महफिल बदल जाने से मिजाज नहीं बदला करते, पत्ता चाहे ईंट का हो या हुक्म का, बादशाह हर जगह बादशाह ही रहता है। नमस्कार, मेरा नाम अमन दुबे है। हिंदी में ही गाऊंगा, मतलब सुनाऊंगा। गाने को कोई गाना नहीं, कविता जो मुझे सुना। ओके, इस कविता का टाइटल है तलाश खुद से प्यार की, क्योंकि और लोगों ने तो ढूंढ लिया कि क्या है खुद से प्यार, मैं नहीं जान पाया अब तक। ठीक है, तलाश खुद से प्यार की, औरों से प्यार करते करते खुद के अंदर खुद ही के इंतज़ार की, कुछ अधूरे प्यार की, कुछ मतवाले यार की, लिख रहा हूँ कहानी खुद से प्यार की। जिंदगी के सफ़र पे चल पड़ा था एक हम सफ़र के साथ, वो था मैं। चाहे कोई हो न हो मेरे साथ, पर थामे चला था जिसका हाथ, वो था मैं। हाँ, मुश्किलें आई राहों में, पर खुद का साथ न छोड़ा मैंने। जब राहों ने मैं से हटाना चाहा, तो उनका रुख भी मोड़ा मैंने। अपनी खुशियों की फसल को भावनाओं से सींचा मैंने, औरों के प्यार से खुद के लिए थोड़ा सा प्यार खींचा मैंने। जब सब छोड़ गए थे तब बस एक ही मेरे साथ था, मेरे स्वाभिमान की लड़ाई में बस मैं का हाथ था। अगर साथ खुद का न होता तो हार जाता, शायद न कभी बिना खुद के इन दुखों से पार आ पाता। अब नहीं है मतलब ये कहानी होगी मेरी जीत या मेरी हार की, क्योंकि ये तलाश है मेरी खुद से प्यार की। हर वक्त हर लम्हा खुद से तकरार की, ये तलाश है मेरी खुद से प्यार की, ये तलाश है मेरी खुद से प्यार की। Hi everyone, I'm Sonia Chauhan and I'm probably one of the last ones, and I want to tell you that every one of you was amazing. And yeah, okay, I'm gonna start with my poem. My title says Love Me Back. Alright. You are too brown to be pretty. Have you considered straightening? Those curls are such a mess, you know. Crop tops are not for fat stomach. Why so thin? Do you even eat? Your lips, your eyes, your boobs, your ass, your thighs. Too much, too small, saggy and tight. These voices always in back of our heads as we tossed and turned every night, struggling to put our insecurities to bed. At the age of 13, Jyoti was sure that black color is not the color for beauty queens. But I never demand any color, I screamed. At the age of 16, Piyush made a girlfriend just to hide his sexuality. I stood right there, witnessing two stereotypical genders once again win the race of acceptability.
At the age of 18, a girl in my school didn't touch food for days, thinking that that would make her fit the standards of beauty. These standards are the root of all our insecurities. Thank you so much, dear society. Hi, I am self-love. So let me be your mirror, a mirror for each one of you. Look at me. Will you believe me if I tell you, yes, every one of you present here, that you are beautiful? Look, I don't know if you are black or brown or fair, or if you have super long or short hair. I don't know how much that machine tells you weigh. And I'm here for you. So what if you're gay? I don't know your family history, your religion, your dating list, or if your crush will reply you anytime soon. But something I'm pretty sure about is that I love you. And I accept you for who you are. So love me back. Prioritize me over all those scars. Yours. And yours truly, self-love. Thank you so much. यूं तो कोई गुरेज नहीं तेरी नफरतों से, मुझसे इश्क होता तो कुछ और बात होती। मेरा नाम हेमंत है और सभी को नमस्कार। एक गज़ल पेश करूँगा, कृष्ण अनुसार देखिएगा। मैंने खुद को अपना यार कर लिया और खुद ही को फिर खबरदार कर लिया। ये समय से रही कसमकस है मेरी, ये समय से रही कसमकस है मेरी, कि खुद ही को वफादार कर लिया। मैंने खुद को अपना यार कर लिया। मैं अकेला रहा जिंदगी के मकाम में, मैं अकेला रहा जिंदगी के मकाम में, और खुद ही को किराएदार कर लिया। मैंने खुद को अपना यार कर लिया। खुद ही सुनता रहा और सुनाता रहा, खुद ही सुनता रहा और सुनाता रहा, यूं खुद ही को अपना राज़दार कर लिया। मैंने खुद को अपना यार कर लिया। खुद ही पूछा रहा हाल दिल के मेरे, खुद ही पूछा रहा हाल दिल के मेरे, यूं खुद ही को मैंने बीमार कर लिया। यूं खुद ही को मैंने बीमार कर लिया। खुद ही नादानियाँ मैं करता रहा, खुद ही नादानियाँ मैं करता रहा, और खुद ही को फिर समझदार कर लिया। मैंने खुद को अपना यार कर लिया। खुद ही तोड़ा भरम सारे रिश्ते मेरे, खुद ही तोड़ा भरम सारे रिश्ते मेरे, और खुद ही पे फिर एतबार कर लिया। मैंने खुद को अपना यार कर लिया। जिस्म को देता रहा उधार सांसें अदम, जिस्म को देता रहा उधार सांसें अदम, यूं खुद ही को मैंने कर्जदार कर लिया। यूं खुद ही को मैंने कर्जदार कर लिया। खुद ही बनता रहा महबूबो सनम, खुद ही बनता रहा महबूबो सनम, यूं खुद ही का मैंने दीदार कर लिया। मैंने खुद को अपना यार कर लिया। आखिरी शेर देखिएगा। एक तरफा रहा मुझसे नाता मेरा, इस कदर मैंने खुद से प्यार कर लिया। थैंक यू। Hello everyone, I'm
I'm Anushka, and before starting my poem, I would like to share a short story behind it. On a random day, a friend of mine shared a post which is of this slam poetry competition. I read the title. It was self-love, and the first thought that came to my mind was BTS. So it was the last day of registration, and I was like, bro, इतने कम टाइम में कैसे लिखूं? And they were encouraging me, you can write, and then thoughts occurred to me was, इतना सोचती हूँ खुद के बारे में, पहचानती हूँ, पर क्या मैं खुद को लिखती हूँ? क्यों लिखना है खुद को जब मैं खुद को पढ़ती हूँ? खुद को पढ़ लेती हूँ, क्या काफ़ी है? क्या काफ़ी नहीं खुद को सिर्फ जानना? क्या जानती हूँ मैं खुद के बारे में? क्या ये आसान है उतना ही जितना दूसरों को पहचानना? ऐसे ही सवाल आते हैं मन में भी, ऐसे ही जवाब भी मिल जाते हैं, पर इस प्यार की व्याख्या कैसे करूँ जो दूसरों को करने पर ही समझ आता है? शायद या शायद नहीं, शायद या शायद नहीं, खुद से प्यार करने का मतलब ढूंढ लूँगी जल्दी, समझ लूँगी, फिर लिख लूँगी और लिखकर पढ़ लूँगी, पढ़कर सुना दूँगी, पर तुम्हारी उम्मीदों पर खरी नहीं उतरी तो समझ जाऊँगी। खुद से प्यार मैं ज़रा अलग ढंग से करती हूँ, ज़िंदगी की पहचान कुछ अलग ढंग से करती हूँ। बिखरी हूँ या सिमटी हूँ, खुद से बात करती हूँ, यानी खुद से प्यार करती हूँ। कभी दिन हूँ कभी रात हूँ, अकेली हूँ पर खुद के साथ हूँ। इन अनंत विचारों सा, समंदर की गहराई सा, मेरा भीतर है मेरी ही परछाई। मैं शांत हूँ, मैं शोर हूँ, खुद को व्यक्त